संकीर्ण तरक्षो हरित्वहि स्वस्तिनो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांति शांति शांति। हे परमपिता परमात्मा, मेरा आपसे प्रार्थना है, ये नया हेलीकॉप्टर शुरू हमारी भारतीय वायुसेना एवं हमारे राष्ट्र के लिए हर प्रकार से कल्याणकारी, मंगलकारी एवं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। या इलाहुल आलमीन, या अकरमुल अकरमीन, ये नए हेलीकॉप्टर जो हमारे देश के लिए मिले हैं, ए अल्लाह इसके अंदर खैर व बरकत नाजिल फरमा, हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा, हमारे मुल्क के नौजवानों की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह हम सबको मिलकर इस मुल्क की तरक्की के लिए खूब आगे बढ़ने की तौफीक नसीब फरमा और हमारे चीफ जो हैं उनकी सरबराही में हमें खूब अच्छी तरीके से काम करने की तौफीक नसीब फरमा। अल्लाह खैर फरमा। सतनाम करतापुर मिलको निर्वैर आन मूल अजुनी से पांगुर प्रसाद राती अपने मारण हारा दुखां का प्रार्थना को विघ्न न को लागे जाकी प्रभ आगे अरदास।